ये जानवर मार्वल के सुपर हीरो से कम नहीं। मैंटिस श्रिम्प, इसकी आंखें इंसानों से 10 गुना ज्यादा रंग देख सकती हैं और इसका पंच शीशा फोड़ सकता है। सिबेरियन हस्की, बर्फ में -50 डिग्री में भी दौड़ सकता है बिना थके। फ्ली, अपने शरीर से 200 गुना ऊंची छलांग लगा सकता है। ये इंसान के हिसाब से 20 मंजिल की बिल्डिंग जितनी है। गिला मॉन्स्टर, इसका जहर इंसान के लिए दवा बन चुका है। डायबिटीज की दवा इसी से बनी है। ऑक्टोपस, एक हाथ कट जाए तो नया उगा लेता है। क्या ये रियल लाइफ डेडपुल नहीं? प्रकृति ने इन्हें असली सुपर पावर दी है। अगर आपने भी सोचा वाह, तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगली वीडियो और भी ज्यादा पावरफुल होगी।